रुक, अभी स्क्रॉल मत कर। इस बार जो कार्स तू देखने वाला है ना, वो सिर्फ रिच नहीं, नेक्स्ट लेवल लेजेंड्स के टॉयज हैं। लाइक ठोक दे और सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि ऐसी लेयर कार्स हर किसी की फीड में नहीं आती। नंबर 3, मैक्लारेन P1। ये कार नहीं, फ्यूचर की टेक्नोलॉजी है। हाइब्रिड होने के बाद भी स्पीड ऐसी कि पेट्रोल वाले कार्स कंफ्यूज हो जाएं, और डिजाइन पूरा स्पेसशिप वाइब। नंबर 2, फरारी ला फरारी। नाम में ही फरारी, मतलब एटीट्यूड ऑलरेडी सेट। एक्सीलरेशन ऐसा जैसे बॉडी पीछे रह जाए और सोल आगे निकल जाए। ये कार ड्राइव करना नहीं, फील करना पड़ता है। नंबर 1, Hennessy Venom F5। ये स्पीड का अल्टीमेट बॉस है। टारगेट स्पीड इतनी इंसेन कि सुनकर ही दिमाग घूम जाए। जब ये रोड पर आती है तो बाकी कार्स सिर्फ ऑडियंस बन जाती हैं। अब ऑनेस्टली बता, इनमें से कौन सी तेरे सपनों की राइड है? कमेंट में बता। और अगर तू चाहता है ऐसी माइंड ब्लोइंग कार्स रोज देखना, तो अभी लाइक कर, सब्सक्राइब कर, वरना कल फिर बोलेगा यार ये वीडियो कैसे मिस हो गई।